नमस्ते। आज मैं बात करने वाली हूँ सर्दी खांसी के बारे में। आई एम श्योर कि काफ़ी लोगों को सर्दी खांसी होना ये बहुत ही कॉमन है। छोटे बच्चों से लेके बड़ों तक एवरी एज ग्रुप सर्दी खांसी का होना इज कॉमनली सीन। बट उसके साथ साथ काफ़ी लोगों को उससे बहुत ज़्यादा तकलीफ भी होती है। सर्दी के और खांसी होना दो इट्स वेरी कॉमनली सीन, बट फिर भी जब वो एपिसोड आता है सर्दी खांसी का तो इट स्टेज लाइक फॉर 1 वीक या 10 डेज, और किसी किसी का बहुत ही सीवियर होता है। तो ऐसे केसेस में आपको एंटीपायरेटिक्स, एंटी कोल्ड मेडिसिन या एंटीबायोटिक्स आपको कंज्यूम करने पड़ते हैं। एंड ये लेने के बाद भी आफ्टर फ्यू डेज, आफ्टर फ्यू मंथ्स वापस थोड़ा बहुत चेंज इन वेदर, चेंज इन प्लेस, थोड़ा बहुत खाने में ऊपर नीचे आ गया, थोड़ा ठंडा खा लिया, तो वापस सर्दी होती है। इन जनरल सर्दी खांसी कम हो या ना हो या होने के बाद आप क्या क्या होम रेमेडीज कर सकते हैं, तो इसके ऊपर मैं आपको आज बताऊंगी। सबसे पहले वी विल अंडरस्टैंड कि सर्दी क्यों होती है या खांसी ऑल्सो। सर्दी खांसी बेसिकली इज रिलेटेड टू कफा इन योर बॉडी। तो छोटे बच्चों को ज़्यादातर सर्दी होना या खांसी होना हमें कॉमनली दिखता है। क्यों दिखता है? क्योंकि ओल्ड स्मॉल एज इज कंसिडर्ड एज द कफा एज। वात पित्त कफा, ये आपने सुना होगा। आई विल बी शेयरिंग अबाउट वात पित्त कफा इन माई अपकमिंग वीडियोज इन डिटेल, बट वात पित्त कफा वेगली आपने सुना है। कफा एज, वाता एज, कफा एज, पित्ता एज is also considered the most important factor. छोटे बच्चों का जो एज होता है up till the age of 20 years is considered as कफा एज, एंड इसीलिए कफा रिलेटेड प्रॉब्लम्स ज़्यादा होते हैं। इसीलिए बार बार सर्दी होना, खांसी होना ये बहुत ही कॉमनली दिखता है छोटे बच्चों में एज कंपेयर टू द एडल्ट्स। ओके, तो इसलिए दैट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट रीजन एंड दैट इज ड्यू टू कफा। कफा एज है इसीलिए छोटे बच्चों को ज्यादा जल्दी होता है। सेकेंड मोस्ट इंपॉर्टेंट रीजन इज इम्यूनिटी। इफ योर इम्यूनिटी इज लो तो आप थोड़ा बहुत भी एक्सपोज होते हो, सीजनल चेंजेस होते हैं या थोड़ा बहुत ठंडा खाने में आ गया, पीने में आ गया, तो तुरंत आप कोल्ड कफ कैच करते हैं। सो दैट इज अनदर रीजन। अपार्ट फ्रॉम दैट योर लाइफ स्टाइल ऑल्सो मैटर्स अ लॉट। आप क्या खाते हो, क्या खाते हो, कब नहाते हो, कितने बजे सोते हो, डू यू स्लीप इन द आफ्टरनून। सो ऑल दीज फैक्टर्स, जंक फूड आप कितना खाते हो, रात का खाना कितना बजे खाते हो, सो ऑल दीज फैक्टर्स ऑल्सो मैटर। सो दीज आर द थ्री मोस्ट इंपॉर्टेंट रीजन्स बिहाइंड the commonly occurring cold and cough. तो cold and cough it could come together या separately, मतलब सिर्फ किसी को सर्दी होती है या सिर्फ किसी को खांसी होती है। तो सर्दी होना या खांसी होना it could come separately or it can come together also. तो सर्दी मतलब एक तो नाक बहती है, there's lot of running nose, नाक से पानी आना, या काफी लोगों को बार बार छींके आती है, राइट? सुबह उठते उनको 20, 25, 50 छींके आती है। या तो देर इज अनदर फॉर्म ऑफ सर्दी दैट इज ब्लॉक्ड नोज। सो एनी ऑफ द फॉर्म्स यू मे सी, यू मे गेट टू सी। सेकेंड मोस्ट कॉमनली सीन विथ रिगार्ड्स टू कफ इज, एक तो ड्राई कफ होता है या तो प्रोडक्टिव कफ होता है। सो दीज आर द वेरियस forms of cold and cough seen. While we are talking about management of cough and cold या home remedies to keep cold and cough in control, before that also comes your dietary and lifestyle modifications. परहेज follow करना is very important. Then consuming medicines. तो आपका lifestyle and dietary modification comes first and then later comes the medicinal part. सबसे important part है, सर्दी और खांसी अगर बार बार होती है, रिकरेंस है, तो नंबर 1 यू हैव टू स्टॉप हैविंग कर्ड, या तो यू हैव टू फॉलो द बेसिक रूल्स एंड प्रिंसिपल्स ऑफ कंज्यूमिंग कर्ड, जो मैं अब हमारे अपकमिंग वीडियोस में शेयर करूंगी। कर्ड एक तो आपको कम करना है खाने में, या तो पूरा बंद कर दो। सेकेंडली यू हैव टू हैव लेस ऑफ बटर मिल्क ऑल्सो। देन यू हैव टू मेक श्योर कि आप आपके जो अर्जेस है, मतलब नेचुरल अर्जेस लाइक यूरिन या मोशंस, तो उसको होल्ड नहीं करना है। वेन एवर यू गेट द अर्ज ऑफ पासिंग यूरिन, जस्ट गो एंड पास यूरिन।
और whenever you get the urge of passing motion, जाके motions pass कीजिए. If you hold it continuously, then also you may have this problem. Apart from that, you have to make sure that you're eating at right times. रात का खाना आप एक तो सनसेट के बाद you're not supposed to eat anything, but if you cannot follow that basic principle, at least try to not have anything after 7:30 at night. So you should have your dinners between 7 to 7:30 in the evenings. So this is also very most important part. उसके बाद अगर आप ब्रेकफास्ट खाने के बाद नहाते हो, so that is also one of the reasons for catching cold again and again. If you are having lot of junk food like bakery products, biscuits, khari, toast, maida prepared products, so that is also one of the causative factors. So that is also something you have to reduce the intake of to catch. If you're catching cold and cough recurrently, then you have to make sure कि आप directly fan के नीचे नहीं सो रहे हो, because direct exposure to lot of air also leads to nasal irritation, leading to sneezing or blocked nasal passages. So that direct air contact should also be not there. या AC भी है तो थोड़ा दूर सो जाइए, direct air आपके body पे नहीं आ रही है. That is also important. So these are the basic dietary and lifestyle modifications that you have to do. Apart from that, okay, so when it comes to medicines, so there are various herbs available in your kitchen itself, like dalchini, tejpatta, ilaichi, sont powder, pipli powder, trikatu powder, and masala tea, basically, you know, all these herbs mixed with the masala tea combination. So all these herbs together in a powdered form आप हनी के साथ ले सकते हैं, या मैंने 2 दिन पहले आपको रेसिपी शेयर की थी हर्बल टी की, तो you can prepare like that herbal tea and then consume it throughout the day. Secondly, haldi is very good to bring your immunity back, to boost your immunity. So हल्दी को आप हनी में मिक्स करके दिन भर 4-5 बार लेना है, और यू कैन टेक हल्दी टैबलेट्स. उसकी भी रेसिपी मैंने पहले शेयर की थी, या हल्दी के टैबलेट्स आर अवेलेबल इन द मेडिकल स्टोर्स ऑल्सो. सो दैट इज ऑल्सो समथिंग यू कैन कंज्यूम. उसके अलावा डू नस्यम, जो मैंने शेयर किया था, मतलब आपके दोनों नॉस्ट्रल्स में 2-2 ड्रॉप्स सुबह शाम तिल का तेल या कोकोनट ऑयल और सम मेडिकेटेड कॉम्बिनेशन या काउस घी डालना will definitely help you to release the stuck mucus in the sinuses. काफ़ी बार आपको जो ब्लॉक नेजल पैसेजेस होते हैं, तो आपके जो साइनसेस हैं वो भरे भरे से लगते हैं, एंड यू हैव हेडेक बिकॉज ऑफ दैट, एंड अनलेस दैट म्यूकस इज नॉट आउट आपको अच्छा नहीं लगता है. So that is one thing is going to help you. You have to do it at least twice a day, and refer my previous video with Nasyam. You will definitely understand how to perform Nasyam, but you have to do it. Then you have to consume lot of cow's ghee, because when you have cold and cough, you may have little fever sometimes. तो ऐसे situations में आपकी digestive fire बहुत low हो जाती है. So if you consume lot of cow's ghee and cow's milk at the same time, that will help to ignite the digestive fire, and eventually it will help you to boost up your immunity. So try to have cow's ghee and cow's milk as well. Chyawanprash is the best immunity booster. So have it on a daily basis. सर्दी है सर्दी नहीं है तो भी आपको continuously सेवन करना है. Chyawanprash is also good for chronic cough, cold, and also asthmatic conditions. So have Chyawanprash. And apart from that, sleep on time. रात को नहाना नहीं है, खाना खाने के बाद नहीं नहाना है. So these lifestyle and dietary modifications togetherly will contribute you to boost your immunity and reduce the recurrence of cold and cough. If you have lot of nasal blockage and headache and your sinuses are blocked, तो सौंठ और विडंग का पाउडर लेके थोड़े से पानी में मिक्स करना है, एंड उसका जो लेप है वो आपको यहाँ पे wherever sinus passages are there, नाक पे also you have to apply. It will burn a little bit, but it is going to help release the mucus, and उसकी वजह से जो blocked nasal passages है वो खाली हो जाएंगे, फ्री हो जाएंगे. Jalanethi is supposed to be practiced sincerely when you have chronic cold and when you are advised for the septum operation, deviated nasal septum. काफी बार it is diagnosed that way, and उसमें आपको बहुत सारा nasal blockage दिखता है,
and in certain cases operative is the only thing that is suggested. But ideally, if you focus and try all doing all these things, Jalaneti is very mandatory in all these conditions. Again, follow my previous video about how to perform Jalaneti, or you can learn it from your yoga teachers to understand how you can do it at home. So that has to be done mandatorily on a daily basis to come out of this recurrent nasal blockages. Because when there's a chronic nasal blockage, तो बहुत सारा म्यूकस जमा हुआ होता है साइनसेस में, और उसको एक या दो बार जलनीति करके वो पूरा म्यूकस इज नॉट स्क्रेप्ड आउट. तो नस्यम नंबर 1 यू हैव टू परफॉर्म इट ऑन एवरी सिंगल डे, एंड सेकेंड इज जलनीति. तो ये आप डेली करेंगे तो धीरे धीरे जो स्टबन म्यूकस है वो पूरा फ्री हो जाएगा, एंड देन यू डोंट हैव टू गेट ऑपरेटेड फॉर योर nasal blockages. So you have to do it. Now talking about cough, as I said, एक तो dry cough होता है या productive cough होता है. Dry cough is more of this local irritation, यहाँ पे खिचखिच होना ऐसे होना, या bout of कफ आना, मतलब रात को सोते टाइम पे मोस्टली इट हैपेंस कि रात को बहुत बार बार ड्राई कफ आता है. तो ऐसे केसेस में हम लोग एनिमास भी देते हैं, ऑयल एनिमास जिसे हम लोग बस्ती कहते हैं. बट एट होम यू कैन ट्राई. नंबर 1 इज काढ़ा, जो मैंने हर्बल टी बोला था. सेकेंडली हैव टर्मरिक मिल्क, दैट इज द बेस्ट कॉम्बिनेशन फॉर ड्राई कफ. उसके अलावा हल्दी और हनी का कॉम्बिनेशन इज ऑल्सो गुड. उसमें थोड़ा ज्येष्ठमत पाउडर मतलब लिकराइज पाउडर ऐड करेंगे तो दैट इज वेरी गुड. तो दिन भर आपको 4-5 बार चटाना है, रात को सोते टाइम भी चटाना है. एंड इफ यू हैव अ बाउट ऑफ कफ दैट टाइम ऑल्सो यू हैव टू गिव इट. एंड इन केसेस ऑफ प्रोडक्टिव कफ तो आपको एक तो अजवैन की पोटली बना के आपको चेस्ट पे सेकना है, नाक पे सेकना है. इवन इन ब्लॉक्ड साइनसेस अजवैन की पोटली बना के, अजवैन जो होता है उसको गर्म करके रुमाल में बांध के यू हैव टू डू a shake with that ajwain potli on your face, on your nose, and also over your chest. So that will help to release the stubborn cough, also the stubborn mucus. So that is also very important in productive cough. Apart from that, Sitopaladi churna is also good to be consumed with honey while you have productive cough. Vasa मतलब अडुल्सा, ये herb बहुत ही अच्छी है productive cough में. तो if you can get a powder of it and make a काढ़ा आउट ऑफ इट, नथिंग लाइक इट. या फ्रेश वासा के हर्ब्स लेके थोड़े तुलसी के लीव्स डाल के उसका जूस बना के भी आप कंज्यूम कर सकते हैं. सो बट मेक श्योर दैट यू आर फॉलोइंग ऑल द अदर थिंग्स अलॉन्ग विद द मेडिसिनल पार्ट सो दैट द रिकरेंस विल नॉट हैपन अगेन एंड अगेन. नेक्स्ट वीडियो आई विल बी शेयरिंग यू हाउ टू मेक योर कफ ड्रॉप्स. जो हम लोग बार बार खांसी होती है तो लॉजेंजेस बाजार से खरीद के लेते हैं. So you can make your own lozenges at home, जिसे हम लोग cough drops बोलते हैं. तो I'll be sharing you that nice recipe in my upcoming video. So stay tuned and follow my next video as well, and take care everyone. Have a very good day.